ये टाटा की गाड़ी 407 मॉडल है, CNG में। इसके अंदर MIL और चेक बत्ती आई हुई है। अगर ये दोनों लैंप आए हुए हैं और इसके अंदर विजिट वर्कशॉप भी आया हुआ है, ठीक है जी। अगर दोनों लैंप आए हुए हैं तो इसके अंदर गाड़ी में फॉल्ट है, ठीक है जी। हमने लैपटॉप इसमें लगाया है तो इसमें मिसफायर का फॉल्ट दिखाया। अब हम इसके इग्निशन कॉइल खोलेंगे। सिगार कॉइल का अरे या अब हमने इसकी इग्निशन कॉइल निकाल दी है। अब स्पार्क प्लग खोलेंगे। गाइस, ये होती है इग्निशन कॉइल जी, ये 3 इग्निशन कॉइल होते हैं इसमें। इसे हम कहते हैं, ये हमारी इसे कहते हैं बूट एंड दिस इज स्प्रिंग। ये टोटल हमारी इग्निशन कॉइल है। इसका काम होता है लो टेंशन करंट को हाई टेंशन करंट में बदलना। स्पार्क प्लग निकालेंगे। ये हमारे स्पार्क प्लग है। ऑयल आ रहा। बारिश के कारण इन स्पार्क प्लगों में पानी घुस गया। देखो इसमें भाप दिख रही होगी आपको थोड़ी बहुत है। देना है। अब हम क्रैंकिंग करके थोड़ा सा इसमें कचरा निकल लेते हैं। जैसा कि गाइस आप देख रहे हो, इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा कार्बन आ गया पानी के कारण। इसमें मॉइस्चर आ गया जिसकी वजह से मिसिंग बना रही थी गाड़ी। जैसा हमने लैपटॉप फॉल्ट कोड में देखा आपने 3 नंबर 4 नंबर मिसफायर था, इसका एक मुख्य कारण ये भी है। अब हम इसके सारे स्पार्क प्लग चेंज करेंगे चारों, और ये बूट एंड स्प्रिंग भी चेंज करेंगे हम इसका।